तो आज हम आपको बताएंगे सूजी और बेसन का नाश्ता किस तरह और कैसे बनाना चाहिए, जो बहुत ही स्वादिष्ट और अच्छा बनकर तैयार होता है। तो आइए अब हम शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने एक खाली बाउल ले लिया है, आप देख सकते हो। इसी के अंदर हम डालेंगे अपनी सूजी, अपना बेसन। तो देखिए मैंने एक कटोरी का मेजरमेंट किया हुआ है, मैं इस कटोरी से इसमें बेसन डाल दूंगी। और फ्रेंड्स, ये कटोरी का चौथा हिस्सा मैंने सूजी का लिया हुआ है। सूजी आप मोटी पतली जिस प्रकार की भी लेना चाहो उतनी ले सकते हो। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। मसालों में मैंने लिया हुआ है थोड़ी सी हींग, हाफ टी स्पून आप इसमें हींग ले लेंगे। तो देखिए मैंने हींग चम्मच का चौथा हिस्सा लिया हुआ है, 2 पिंच हींग काफ़ी है। और अब हम इसमें डालेंगे अपना धनिया पाउडर। तो देखिए मैंने धनिया पाउडर लिया हुआ है, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, इससे आपके नाश्ते का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, मिर्च आप चिली फ्लेक्स भी इसमें यूज़ कर सकते हो। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। तो देखिए फ्रेंड्स, ये गरम मसाला मैंने बिल्कुल थोड़ा लिया हुआ है। और इसका फ्लेवर और बढ़ाने के लिए मैं इसमें डालूँगी पाव भाजी मसाला। यह ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप इसे यूज़ कीजिएगा, अगर नहीं हो तो आप इन मसालों में आप अपना ये बना सकते हैं। ये मैंने छोटा पैक लिया हुआ है पाव भाजी का। तो मैं इसमें 1 चम्मच पाव भाजी मसाला डाल दूँगी, इससे आपके नाश्ते का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ कुछ सब्जियाँ। आपके पास जो भी घर में वेजिटेबल हो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं अपने मसालों को अच्छे से इसमें मिक्स कर लूँगी। और अब इसमें डालूँगी क्रश की हुई गाजर, क्रश की हुई मूली, और ये फ्रेंड्स मैंने धनिया पत्ती ली हुई है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें अपनी सब्जियां ऐड कर ली हैं। वेजिटेबल आप इसमें कोई भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो। तो अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। और फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डालने वाली हूँ पानी आप अपने सूजी और बेसन का मेजरमेंट करके ही डालें। तो देखिए मैं अब इसमें 1 गिलास पानी ऐड करूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। फ्रेंड्स, एक बात को आपको खास ध्यान रखना है, अगर आपके बेसन में लम्स हों या फिर गुठलियाँ हों तो उन्हें आप ख़त्म कर लीजिएगा इसी प्रकार हिला के। अभी मैं इसमें पानी और डालूँगी। तो देखिए मैंने इसमें 2 गिलास पानी डाल दिया है। और फ्रेंड्स, अब मैं इसमें थोड़ी सब्जियां और ऐड करने जा रही हूँ। ये मैंने बारीक कटे हुए टमाटर लिए हुए हैं, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी, इससे आपके नाश्ते का फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। कटी हुई बारीक हरी मिर्च। और फ्रेंड्स, ये मैंने 2 स्पून बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं और इन्हें अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी। आप जैसे कि मैंने आपको बताया, वेजिटेबल आपके पास जो भी अवेलेबल हों वो आप इसमें यूज़ कर सकती हैं। और इसमें थोड़ा सा धनिया और ऐड कर देती हूँ। तो आइए अब हम इसे एक साइड में रख लेते हैं और अपनी कढ़ाई अपने गैस पर रख लेते हैं, इसे शुरू कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे 2 स्पून ऑयल आपको ज़्यादा, बिल्कुल छोटे 2 चम्मच मैंने ऑयल लिया हुआ है। तो इसी कंडीशन में मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा नमक, ताकि हमारे ये जो मस्टर्ड ऑयल की है खुशबू वो हमारे नाश्ते में ना जाए। आप इसमें 1 पिंच नमक डाल देंगे तो वो खुशबू आपके नाश्ते में नहीं आएगी। तो देखिए आप देख सकते हैं इसमें भाप उठने लगी है। तो इसी कंडीशन में मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा हींग पाउडर और हाफ टी स्पून जीरा, थोड़ी सी अजवाइन, ये हमारे पेट के लिए काफ़ी अच्छी होती हैं। और हल्का सा इन्हें रोस्ट कर लेंगे। और अब आपको डालना है अपने नाश्ते का घोल, जो कि अभी आपने बनाया था सूजी का और बेसन का। तो आप देख सकते हो, आप जीरा हमारा पक चुका है। धीरे धीरे मैं अपना घोल भी इसी में डाल दूँगी। तो अब मैं इसे हिलाती रहूँगी। फ्रेंड्स, ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होता है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब मैं इसे हिलाती रहूँगी ताकि ये नीचे की तरफ चिपके नहीं। फ्रेंड्स, आपको इसे हिलाते हुए 10 से 15 मिनट में यह बहुत ही अच्छा डो बनकर तैयार हो जाएगा। धीरे धीरे पक जाएगा बेसन और सूजी। तो देखिए मैं इसे इसी तरह हिलाती रहूँगी जब तक यह बिल्कुल डो जैसा नहीं हो जाता, तब तक आपको इसे इसी तरह हिलाते रहना है। फ्रेंड्स, सूजी मैंने इसलिए डाली है इसमें क्योंकि सूजी से आपका नाश्ता काफ़ी क्रिस्पी बनेगा।
और आप देख सकते हैं धीरे धीरे हमारा घोल थोड़ा थोड़ा टाइट होता जा रहा है। लेकिन आपको एक बात का खास ध्यान रखना है कि आपको इसे हिलाते रहना है, हिलाने से बिल्कुल बंद नहीं होना है। जैसे जैसे ये धीरे धीरे पकता जाएगा वैसे ही यह टाइट होता जाएगा। और आपने ऐसे ही बिना हिलाए छोड़ दिया तो यह नीचे की तरफ चिपक भी सकता है और चिपकने से आपका नाश्ता पूरा ख़राब हो जाएगा। तो देखिए इसकी कंडीशन धीरे धीरे चेंज हो रही है। मैं इसे इसी तरह हिलाती रहूँगी। फ्रेंड्स, ये नाश्ता ऐसा बनकर तैयार हो जाता है कि इसे आप 1 मंथ के लिए भी स्टोर करके रख सकते हो। इसका कुछ नहीं बिगड़ता है, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है और इसे चाय के साथ या फिर वैसे हल्की फुल्की भूख में काफ़ी अच्छा होता है। और आप चाहो तो इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हो। तो देखिए धीरे धीरे टाइट हो चुका है, आप देख सकते हो पहले जैसी इसकी बिल्कुल कंडीशन नहीं है। वेजिटेबल आप इसमें वही डालें जो आपके बच्चों को या फिर फैमिली मेम्बर को पसंद हो। जो भी पसंद नहीं हो उसे आप स्किप कर सकते हैं। तो देखिए आप देख सकते हैं यह बिल्कुल टाइट डो बनकर तैयार हो चुका है। अभी मैं इसे थोड़ी देर के लिए और पकाऊंगी। तो देखिए इसी कंडीशन में मैं अपना चम्मच बदल लेती हूँ और इसमें हल्का सा घी डाल दूँगी ताकि ये नीचे की तरफ चिपके नहीं। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो आप इसे डाल लीजिएगा। इससे हमारे नाश्ते में काफ़ी अच्छी खुशबू हो जाती है। तो देखिए आप देख सकते हैं घी डालते ही हमारी कढ़ाई में हमारा नाश्ता बिल्कुल चिपकना बंद हो गया है। तो आप हल्का सा 1 स्पून इसमें घी ज़रूर डालिए। घी हो या फिर ऑयल हो, ये आपके ऊपर डिपेंड है आप इसमें क्या डालेंगे। लेकिन थोड़ा सा इसे चिकना करना ज़रूरी होता है ताकि ये नीचे की तरफ चिपके भी नहीं है और धीरे धीरे हमारी कढ़ाई भी छोड़ने लग जाए और जो हमारा ये पेस्ट है वो अच्छे से पककर तैयार हो जाएगा। तो देखिए मैं इसी तरह हिलाते रहूँगी इसे। और फ्रेंड्स इसी कंडीशन में मैं इसे छोड़ दूँगी थोड़ी देर के लिए और फिर मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा डो बनकर तैयार हो चुका। आपको इस प्रकार का हेयर डो बनाकर तैयार कर लेना है। और अब हम लेंगे इस प्रकार की एक थाली और थाली को कर लेंगे अच्छे से घी से ग्रीस ताकि हमारा नाश्ता नीचे की तरफ चिपके नहीं। अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। और अब हम इस प्रकार की एक चम्मच से इसे चारों तरफ फैला लेते हैं ताकि हमारा नाश्ता नीचे की तरफ चिपके नहीं। और अब जो हमारा ये डो है हम इसे अपनी प्लेट में निकाल लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने के लिए कुछ देर के लिए छोड़ देंगे क्योंकि फ्रेंड्स ये ठंडा होने के बाद ही चारों तरफ से अच्छे से कटेगा। तो देखिए इसी चम्मच की सहायता से मैं इसे चारों तरफ से प्रेस कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स हल्का सा मैं इसे पहले थोड़ा चिकना कर लूँगी और इसे इस तरह प्रेस करके ठंडा होने के लिए रख दूँगी। मोटा पतला आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं, जितना मोटा पतला आप बनाना चाहो। और शेप भी आप अपने अकॉर्डिंग इसे कोई भी शेप दे सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे प्रेस कर लिया है। अब मैं इसे 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रख देती हूँ, बाद में मैं इन्हें फ्राई करूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दिया था और अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। कटिंग आप अपने अनुसार कर सकते हैं जैसे आप करना चाहो। एक तरफ मैंने ऑयल रख दिया है अपनी गैस पे, जब तक यह गर्म हो जाता है। तो आप चाहो तो इसे चकुटे भी काट सकते हो या फिर गोल सर्कल में भी काट सकते हो। तो सबसे पहले मैं इन्हें आपको कट करके दिखाती हूँ। तो देखिए बिल्कुल जैसे मिठाई कटती है उस प्रकार कट जाएंगी। मैं हाफ ही थाली काट रही हूँ, बाकी आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं 2 से 3 दिन के लिए या फिर 1 मंथ के लिए। बनने के बाद तो आप इसे 1 मंथ के लिए भी स्टोर कर सकते हैं। फ्रिज में रखने के बाद इसका कुछ नहीं ख़राब होता है। तो देखिए मैं अब आपको निकाल के दिखा रही हूँ। देखिए इस प्रकार ये है अलग अलग हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो कि एक साथ अगर आप सारे नाश्ते को नहीं खा सकते हो तो आप इसे इस प्रकार कटिंग करके इसे एक डिब्बे में फ्रिज में रख दीजिएगा। इसे जब आपका मन करे तब इसे फ्राई करके खा लीजिएगा। यह चाय के साथ भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो देखिए आप देख सकते हो मैंने इनकी हाफ थाली कटिंग कर ली है। ये मैंने पतली कटिंग की है, आप चाहो तो इसकी मोटी भी कर सकते हो। तो अब मैं इसे फ्राई कर लेती हूँ
तो आप देख सकते हैं हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसे ऑयल में छोड़ दूँगी और धीरे धीरे आप इसे फ्राई कर लेंगे। तो देखिए आप इसे पलटते रहिएगा ताकि ये नीचे की तरफ से जले नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे लो फ्लेम पर पकाया है, आप भी इसे लो फ्लेम पर पकाइए ताकि वैसे तो ये है बेसन और सूजी हमारी पहले ही पक चुकी हैं क्योंकि हमने इसे काफ़ी देर के लिए पहले ही पका लिया था। तो देखिए आप देख सकते हैं यह अच्छे से सिक चुके हैं। आपको इसी प्रकार बस इतना इसे सेक लेना है। यह काफ़ी अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं इसे निकाल लूँगी। आप देख सकते हो मैंने इस प्रकार इसे फ्राई कर लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे नाश्ते बनकर तैयार हो चुके हैं। आप देख सकते हो ये मैंने कुछ कच्चे रख दिए हैं क्योंकि इन्हें मैं अपने फ्रिज में स्टोर करूँगी और जितने अब हमने खाने हैं उतने मैं बना चुकी हूँ। देखिए आप देख सकते हो यह जितने दिखने में अच्छे दिख रहे हैं उतने खाने में भी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया बने हुए हैं। इनमें से मैं एक आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितने सॉफ्ट और कितने अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं ताकि आपको हमारी नई वीडियो का लिंक मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, अगली न्यू रेसिपी के साथ फिर से आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।